सिलीगुड़ी में नशीले कैप्सूल के साथ सिक्किम का एक शख्स गिरफ्तार। सिलीगुड़ी मेट्रोपॉलिटन पुलिस की भक्तिनगर थाने की पुलिस ने सिक्किम में होने वाली मादक तस्करी का पर्दाफाश किया है। सिलीगुड़ी से सिक्किम में तस्करी होने से पहले ही भक्तिनगर थाने की पुलिस ने एक व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार आरोपी का नाम 35 वर्षीय दीपेश तामंग है। आरोपी सिक्किम का निवासी है। पुलिस सूत्रों के अनुसार दीपेश तामंग एक बैग में भारी मात्रा में प्रतिबंधित कप सिरप और नशीले टैबलेट लेकर सिक्किम जाने के लिए ईस्टर्न बाईपास के पास खड़ा था। इसकी खबर मिलते ही भक्तिनगर थाना की पुलिस ने अभियान चलाकर दीपेश को गिरफ्तार कर लिया। उसके पास से 2664 पीस नशीले कैप्सूल, 180 पीस नशीले टैबलेट और 19 बोतल प्रतिबंधित कप सिरप बरामद हुआ है। पुलिस ने दीपेश पर एनडीपीएस एक्ट के तहत मामला दर्ज कर आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है। 50,000 लोगों को अपनी मंजिल से है जोड़ा और नई उत्साह के साथ आए हैं फिर से थामने आपका हाथ। श्री शांति होंडा।